सलमान खान एक बारी साडे दाता जी के दरबार ते बाबा मुराद शाह सरकार, बाबा गुलाम शाह सरकार उन्होंने मत्था टेकन आ गया। तो उन्हें काफ़ी पैसे इदा करके अगे रखे, 2.5-3-4 लाख रुपया इदा अगे। वो सलमान खान है, पर दाता जी कहते काका गल सुन, चक इनू, पता नहीं किन्ने पैसे, कहते आ लै अपने प्यो नूं भी दे दी, तू भी रख ला। फकीर इदा दे हुंदे आ। वो कहते तू सानू की देगा, असीं तैनूं दिन्ने आ, चल सारे मुकदमियां चों बरी है, तू सारे मुकदमियां चों बरी।